परीक्षा की वजह से वो यहाँ नहीं आ सका। जी अभी है। किसी को नहीं बताऊंगी, नहीं बताऊंगी, नहीं बताऊंगी, किसी को कुछ नहीं बताऊंगी, नहीं बताऊंगी, किसी को कुछ नहीं बताऊंगी, नहीं बताऊंगी। अरे ये कोकिला बहन की बेवंटी है ना? हाँ ये राशि की माँ है उर्मिला बहन। कुछ नहीं बताऊंगी मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगी। तू घबराना मत। हाँ मैं इधर ही रहूंगी। उर्मिला, उर्मिला, क्या हो रहा है? विजय, इस घर में भांग कौन लेकर आया? माँ मुझे क्या पता। उर्मिला, चलो तेरी तबीयत खराब हो गई, घर चलते हैं। नहीं जाना, मेरी तबीयत को कुछ नहीं हुआ, मैं यहाँ से